हाय गाइस, वेलकम टू लाइफ ऑफ मिस्टर शम्स। मेरा नाम है शम्स और मैं हूँ एक ऐसी टेक्नीशियन। ये देखो कॉपर पाइपलाइन किस तरह से हम किए हैं अच्छे से बैंड करके। और ये जो नीचे यू बैंड दिए हैं वो किस लिए दिए हैं ये आप कमेंट करके बताना। जो ऐसी टेक्नीशियन है वो तो बता ही सकते हैं। और ये देखो किस तरह से हम इसको किए हैं। हम आए थे ग्राम साइड में काम करने के लिए। ये देखो सारा ग्राम साइड है ये वाला। आपको दरख्त बहुत ज़्यादा दिखेगा यहाँ पे। तो काम आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना।